हरि ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ध्यानामूलं गुरुर्मूर्ति पूजामूलं गुरुरुपदं मंत्रमूलं गुरुर्वाक्यं मोक्षमूलं गुरुर्कृपा मोक्षमूलं गुरुर्कृपा। बोलिए महापुरुष अच्युतानंद जी की जय। श्रद्धे जानी ज्ञानी गुणी मंडली आजर अध्यायर आलोचना को आपण मान स्वागत जनावु। आज मालिका वचन आलोचन आम आलोचना करने जाऊँ महापुरुष अच्युतानंद शिष्य रामचंद्र आगे द्वादश बटर वर्णना करुं। कलिजुगर जो बट गुड़िकर महात्म्य प्रकाश पाइब से बट जो स्थल थी कलिजुगर से स्थल लीला प्रभु प्रकाश पाइब। प्रथम बट आम आलोचना करे हूँ अच्युत बट नेमाल ग्राम रही। द्वितीय बट हूँ कौन ना शालशील बट मालिका वर्णित से पीठ ना तार शालशील बट ज्ञानी गुणीमंडल से शालशील बट अच्छी क्योंटी तार महात्म्य कड़ी जुगे कौन प्रकाश पाइब। आज मालिका वचन आलोचन ये विषय आम आलोचना करने जाऊे चित्रांगी तीरे शालशील बट ब्रजगदाधर सेठारे भेट ब्रजगदाधर सेठारे भेट ब्रजगदाधर सेठारे भेट चित्रांगी तीरे शालशील बट। द्वितीय बटर नाम हूँ शालशील बट मालिका वर्णित से क्षेत्र मालिका वर्णित से पीठ ना तार शालशील बट जोटी ब्रज गदाधर सेठारे भेट। ज्ञानी गुणीमंडली सुधी जानी महापुरुष अच्युतानंद मालिकार लिखिं मालिकार नाम है शिवकल्प नवखंड निर्घंट। कौन कहली राम रे प्रतिदिन अच्युतानंद महापुरुष षोल हजार शिष्य प्रशिष्य मिसिकी थी शिष्य प्रशिष्य मिसि षोल हजार संख्यार थी महापुरुष आोल हजार शिष्य प्रशिष्य मान भितर ज्ञानी गुणीमंडली महापुरुष द्वादश गोपाल हूँ श्रेष्ठ। षोल हजार शिष्य प्रशिष्य मान भितर द्वादश गोपाल हूँ श्रेष्ठ द्वादश गोपाल भितर बार गोपाल भितर पांच जन हूँ प्रधान शिष्य महापुरुष अच्युतानंद राम धर्म भरत पांच जन प्रधान शिष्य आउ से पांच जन प्रधान शिष्य मान भितर सुधी जानी रामचंद्र दास हूँ प्रिय शिष्य। से रामचंद्र दास आगे अच्युतानंद महापुरुष कहते गोटे पद कौन ना ब्रज गधाधर जाई माया घारी काली प्रभातरो आसीबो राम जाओ तोरीते राम जाओ तोरीते हे सुजाने राम जाओ तोरीते राम जाओ तोरीते हे सुजाने राम जाओ तोरीते ब्र
ବ୍ରଜ ଗଦାଧର ଯାଇଛି ମାୟା ଘାରିଛି ମତେ। ଶିଷ୍ୟ ରାମଚନ୍ଦ୍ର ମହାପୁରୁଷଙ୍କ ନିକଟକୁ ପ୍ରତିଦିନ ଯାଆନ୍ତି ଗତ ଆଗତ କଥା ପଚାରିବା, ଗତ ଭୂତ ଭବିଷ୍ୟ କଥା ପଚାରିବା ପାଇଁ। ମାଳିକା ହେଉଛି ଗୁରୁ ଶିଷ୍ୟଙ୍କର କଥୋପକଥନ, ଗୁରୁ କହୁଛନ୍ତି, ଶିଷ୍ୟ ପ୍ରଶ୍ନ କରୁଛି, ଗୁରୁ କହୁଛନ୍ତି। ଜ୍ଞାନୀ ଗୁଣୀମଣ୍ଡଳୀ ପ୍ରତିଦିନ ଯାଏ, ସେଦିନ ଯାଇଛନ୍ତି ଅଚ୍ୟୁତ କହିଲେ କହିଲେ ବାବୁରେ ବ୍ରଜ ଗଦାଧର ଯାଇଛି ମାୟା ଘାରିଛି ମତେ, କାଲି ପ୍ରଭାତରୁ ଆସିବୁ ରାମ ଯାଅ ତୋରିତେ। ଆଜି ହେବନି ରେ ବାପା, ନା କାହିଁକି ଗୁରୁଦେବ, ନା ବ୍ରଜ ଗଦାଧର ପଳେଇ ଯାଇଛି ନା କୁଆଡ଼େ, ସୋଧେଇ ଜାନି ଜ୍ଞାନୀ ଗୁଣୀମଣ୍ଡଳୀ। ଅଚ୍ୟୁତାନନ୍ଦ ମହାପୁରୁଷଙ୍କର ଏକମାତ୍ର ପୁତ୍ର ହେଉଛି ବ୍ରଜ, ନା ତାର ବ୍ରଜ। ବିବାହ କରିଥିଲେ ମହାପୁରୁଷ ଅଚ୍ୟୁତାନନ୍ଦ କେଉଁଠି, ନା ଜଗତସିଂହପୁର ଜିଲ୍ଲା ନାଇଲୋ ନନ୍ଦୀଗ୍ରାମ ଅଢ଼ଙ୍ଗ, ଅଢ଼ଙ୍ଗଗଡ଼ର ରାଜକୁମାରୀ, ଅଢ଼ଙ୍ଗଗଡ଼ର ଯିଏ ସାମନ୍ତ ଥିଲେ ରଘୁରାମ ସାମନ୍ତ, ସେ ରଘୁରାମ ସାମନ୍ତଙ୍କର କନ୍ୟା ଚମ୍ପାବତୀକି ବାହା ହେଇଥିଲେ, ରାଜକୁମାରୀକି ବାହା ହେଇଥିଲେ, ଆଉ ତାଙ୍କର ଔରସରୁ ଏକମାତ୍ର ପୁତ୍ର ଜନ୍ମ ହେଇଥିଲେ ବ୍ରଜ। କହନ୍ତିନି ବାପ ସେ ବେଟା ଜ୍ୟାଦା, ବାପ ଠାରୁ ପୁଅ ଅଧିକା। ସେଧେଇ ଜାନି ଜ୍ଞାନୀ ଗୁଣୀମଣ୍ଡଳୀ, ଷଣ୍ଢ ଯିଏ ମା ପେଟରୁ ଜଟ ନା କହନ୍ତି କଥାରେ। ତେଣୁ ତନ୍ତ୍ର ମନ୍ତ୍ର ଶାସ୍ତ୍ର ପୁରାଣ ବେଦ ଉପନିଷଦ ସବୁର ଚର୍ବିତ ଚର୍ବଣ କରି ମା ଗର୍ଭରୁ ସବୁ ଜ୍ଞାନର ଅଧିକାରୀ ହେଇ ବ୍ରଜ ଗଦାଧର ବାହାରିଥିଲେ। ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନ ମହାପୁରୁଷ ଅଚ୍ୟୁତାନନ୍ଦଙ୍କର ଇଷ୍ଟ ଦେବତା ହେଉଛନ୍ତି କି, ନା ଗୋପୀନାଥ। ଅଚ୍ୟୁତାନନ୍ଦଙ୍କର ମହାପୁରୁଷ ଇଷ୍ଟ ଦେବତା ହେଉଛନ୍ତି ଗୋପୀନାଥ। ମହାପୁରୁଷ ନିଜେ କହିଛନ୍ତି, ନା ଘେ ନି ମୁଜେ ତାହେ ରଖୋବାହେ ଗଣଇ ସମୁଦ୍ର ପାଲି ଶ୍ରୀହରି କରୁଣା ଥିବାରୁ କହି ମହିମା ଶ୍ରେ ମୋହରି, ମହିମା ଶ୍ରେ ମୋହରି ହେ ସୁଜନେ, ମହିମା ଶ୍ରେ ମୋହରି, ମହିମା ଶ୍ରେ ମୋହରି ହେ ସୁଜନେ, ମହିମା ଶ୍ରେ ମୋହରି ବୋଲି ମହାପୁରୁଷ ଅଚ୍ୟୁତାନନ୍ଦ ଜୀ କି ନା ଘେନି ମୁଁ ଯେ ସାହେରକୁ ବାହି ଗଣଇ ସମୁଦ୍ର ବାଲି ଶ୍ରୀହରି କରୁଣା ଥିବାରୁ କହି ମହିମା ଆଶ୍ରେ ମରି। ରାମରି ସେଇ ପ୍ରଭୁ କୃଷ୍ଣଙ୍କର କରୁଣା ଥିବାରୁ ଏଇ ଭୂତ ଭବିଷ୍ୟତ କଥା ମୁଁ ତୁମ ଆଗରେ କହୁଛି, ତାହେଲେ ମୁଁ କାହିଁକି ଜାଣିଥାନ୍ତି। ନିଜକୁ ଅତି ଦୀନହୀନ ପାମର ବୋଲି ମହାପୁରୁଷ ଅଚ୍ୟୁତାନନ୍ଦ ସାରା ସଂସାରବାସୀମାନଙ୍କ ନିକଟରେ ଉପ କହିଦେଇ ଯାଇଛନ୍ତି, ମୁଁ ଦୀନହୀନ ପାମର ନେଇ ପାମର ବୋଲି କହିଛନ୍ତି। ଜ୍ଞାନୀ ଗୁଣୀମଣ୍ଡଳୀ ସୁଧେଇ ଜାନି, ତେଣୁ ମହାପୁରୁଷ ଅଚ୍ୟୁତାନନ୍ଦଙ୍କର ଇଷ୍ଟ ଆରାଧ୍ୟ ଦେବତା ହେଉଛନ୍ତି ଗୋପୀନାଥ। ସେ ଗୋପୀନାଥଙ୍କର ପୂଜା ଅର୍ଚ୍ଚନା କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନ ପ୍ରାତଃକାଳରୁ ବ୍ରହ୍ମ ମୁହୂର୍ତ୍ତରୁ ସ୍ନାନାଦି କ୍ରିୟା ସମାପନ ପରେ ଯେତେବେଳେ ପୂଜା କରିବେ ଗୋପୀନାଥଙ୍କୁ, ସେ ପୂଜା କରିବା ପାଇଁ ନୈବେଦ୍ୟ ଅର୍ପଣ କରିବା ପାଇଁ ଗୋଟିଏ କାକୁଡ଼ି ମଞ୍ଜିଟିଏ ମହାପୁରୁଷ ପୋତି ତାକୁ ଆଜ୍ଞା ଦେଇଥିଲେ, କାଲି ସକାଳୁ ଗଛ ହୋଇ ଗୋଟିଏ ଫଳ କାକୁଡ଼ି ତୁ ଫଳିବ। ମହାପୁରୁଷ ଅଚ୍ୟୁତାନନ୍ଦଙ୍କର ଆଜ୍ଞା, ମହାତାନ୍ତ୍ରିକ ମହାପୁରୁଷ ଅଚ୍ୟୁତ, ତେଣୁ ଯଦି ଆଜ୍ଞା ଦେଲେ କାକୁଡ଼ି ଗୋଟେ ବେଳୁ ପ୍ରତିଦିନ ଗୋଟେ ଲେଖା କାକୁଡ଼ି ଫଳେ। ତାକୁ ନେଇକି ଇଷ୍ଟ ଦେବତା ଗୋପୀନାଥଙ୍କ ନିକଟରେ ନୈବେଦ୍ୟ ଅର୍ପଣ କରନ୍ତି, ପୂଜା କରନ୍ତି। ଦିନେ ବ୍ରାହ୍ମ ମୁହୂର୍ତ୍ତରୁ ଉଠି ଗାଧେଇ ପାଧେଇ ସାରି ପୂଜା ଗୃହକୁ ଯିବା ସମୟରେ ନୈବେଦ୍ୟ ପାଇଁ କାକୁଡ଼ି ଗଛ ପାଖରେ ଯେତେବେଳେ ପହଞ୍ଚିଲେ ଦେଖିଲେ କାକୁଡ଼ି ଗଛରେ ଫଳିନି, କାକୁଡ଼ି ନାହିଁ। ଡାକିଲେ ଚମ୍ପାବତୀକି ସ୍ତ୍ରୀକି, ଏ ହୟ ଇ କାକୁଡ଼ି ଗଛରେ ନାହିଁ, ନା ମାନେ ନା ଆଜି ଅର୍ପଣ ନୈବେଦ୍ୟ ଅର୍ପଣ କରିବି ଇଷ୍ଟ ଦେବତା ଗୋପୀନାଥଙ୍କ ଗୋଟେ କ'ଣ କ'ଣ ଭୋଗ ଲଗେଇବି, କାକୁଡ଼ି ସବୁଦିନ ତ ଗୋଟେ ଲେଖା ପଡ଼ୁ, ଆଜି କାହିଁ ନାହିଁ, ନା ନାହିଁ ଆଜି ହେଇନଥିବ, ନା ନା ସେମିତି ହେବନି। ଏ କାକୁଡ଼ି ପ୍ରତିଦିନ ଏ ଗଛରେ ଗୋଟେ ଯେମିତି ହେଲେ ହେବ, ଦୁଇଟି ହେବନି, ତିନୋଟି ହେବନି, ଗୋଟେ ହେବ ଯେମିତି ହେଲେ। ସୋଧେଇ ଜାନି କହିଲେ ଡାକିଲୁ ବ୍ରଜକୁ, ଡାକିଲୁ ଡାକିଲେ ପୁଅକୁ, ଇରେ ବ୍ରଜ ବାପା ତୁ ଏ ଗଛରୁ କାକୁଡ଼ି ଛିଣ୍ଡେଇ ଖାଇଛୁ କି ନାହିଁ, ନା ନାହିଁ ତ ମା ମୁଁ ଖାଇନି। ଆଜି ଯଦି ହେଇନଥିବ କାକୁଡ଼ି ଗଛରେ ଫଳିନଥିବ ସେମିତି କିଛି ମାନେ ଅଛି, ସବୁଦିନ କାକୁଡ଼ି ଗଛରେ ଫଳିବ, ହଁ ଆଜି ଫଳିନଥିବ, ମହାପୁରୁଷ ନାହିଁ ସେମିତି ହେବନି ଫଳିବ ନା। ହଉ ବ୍ରଜ କହିଲେ ହଉ ବାପା ମୁଁ ଟିକେ ଦେଖି ଆସୁଛି ବାହାରେ କାକୁଡ଼ି ଗଛ ଦେଖି ଆସେ କ'ଣ କହୁଛନ୍ତି ଫଳିନି। ଦେଖିକି ଆସି କହିଲେ କହିଲେ ବାପା କାକୁଡ଼ି ତ ଦୁଇଟା ଫଳିଛି ଗଛରେ, କାକୁଡ଼ି ଗଛରେ ଦୁଇଟା ଫଳିଛି, ଦୁଇଟା ଫଳିଛି ନା, ଆସୁନାହାନ୍ତି ଦେଖିବେ ଆପଣ କ'ଣ କହୁଛନ୍ତି କାକୁଡ଼ି ଆଜି ଗଛରେ ଫଳିନି। ଆସିକି ଦେଖିଲା ବେଳକୁ କାକୁଡ଼ି ସତକୁ ସତ ଦୁଇଟା ଗଛରେ ଫଳିଛି, ବୋଲେ ମୁଁ ଆଜ୍ଞା ଦେଇଥିଲି ଗୋଟେ ଫଳିବୁ,
ये दीटा फलई देला तंत्र मार्ग रे ना मोठारु ये आउरी सिद्धि रे आउरी होजी प्रखर ये गोटे घटना घटी गला जीवन रे यानी गुड़ी मंडली क्षमा कर देले ई बड़ी दिन पर दिन अतिवाहित होते तो दिने महापुरुष कल कले बाबू रे किसी दूर पड़ब गोटे गाँ मुझे बजार जाऊँ हाट को जाऊँ हाट कर फेरि मठ पी हाट सौदा करी तू टे अच्युति खाँ जो अच्छा मुसलमान नवाब तक बाड़ी छण कि नहीं आण मूलिया लगे छण नहीं आसबू आश्रम छाईद मठ छाइवा महापुरुष पड़ी जाइंट रज गदाधर तंत्र मार्ग से छण गदा को उठे आनी राताराति मठ छाइदे महापुरुष आस पचार कर मूलिया आसिक छणपण आणी छा छाइला ना हाँ छाई ना ये शीघ्र ना हाँ देखुना जापारे बोले गोटे खोल दीटा खंडा रही पार ना तंत्र मात्र को तू निज स्वार्थ लगौ ना रही तू रह ना मु रही जी हेल्ले जड़े किए रही ना ना नहीं बापा आपण कहीं मुझे तेणु पालिंकी बाह गौड़ गोपाल मान पालिंकी बसई ब्रज गदाधर को नहीं जाऊ नहीं जाऊँ चित्तरतरा बाली पालिंकी भारी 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 लगे गोपाल माने टे पालिंगी रखिक विश्राम नापर कांधी ना कांधी ओह्ल पालिंगी रखी चित्तरतरा बाली विश्राम नौ धीरे धीरे पालिंगीटा चित्तरतरा बाली पोती ही पड़ा से ही समाधिस्थ हो गले गदा ब्रज आगुरु थला ब्रज गदा को छण गदा को तंत्र मार्ग उठे आने की आश्रम छाईदे नाम है गदाधर गदा को उठे नहीं गले गदाधर ब्रज गदाधर बुझे तेणु आसिक गोपाल मैंने पहुँचले कह गोसई आउ ना पुना मानने ना पालिंगी सहित पोती ही पड़ी चित्तरपला बाली माँ चंपावती शुणिले तो सही चलीगले प्राणवायु उड़ीगला अच्युतानंद महापुरुष निकट रामदास आज पहुँची थे गुरुदेव भूत भविष्य कथा किसी कहतु ना बाबू रे ये ब्रज गदाधर जाई माया घारी प्रभातर आसीबो राम जाओ तोरीते राम जाओ तोरीते सुजाने राम जाओ तोरीते राम जाओ तोरीते सुजाने राम जाओ तुरीते ब्रज गदाधर जाई माया घारी मत काली प्रभात रु आसबू राम जाओ तुरीते पुह चली गला देख हे ज्ञानी गुणी मंडल महापुरुष सीधी कहले कह बाबू रे से ब्रज गदाधर चित्रांगी तिले शाड़शील बट से चित्रांगी तिले शाड़शील बट रही जोटी ब्रज गदाधर सेठारे भेट ब्रज गदाधर आउ कौन कहले तहिनी कटे मो भकते छंती कलकी रूप को ध्यान करती कलकी रूप को ध्यान करती कलकी रूप को ध्यान करती बोलिए महापुरुष अच्युतानंद जी की तहिनी कटे मो भकत छंती गुरुदेव सी जो चित्रांगी तीर जोड़ी शाड़शील बट ब्रज गदाधरंकर से साधना पीठ तेणु हे गुरुदेव आपण कहतु से शाड़शील बट जो रही चित्रांगी तीरे ताले कलीजुगर तार महात्म्य कौन प्रकाश हेबो कलीजुगर से शाड़शील बटर महात्म्य कौन प्रकाश पाइब जगत रे ना तही निकटे मो भकत अच्छा से शाड़शील बट निकटरे राम रे कलीजुगर मो भक्त माने से सब थी कलीजुग जो भक्त माने मोर जन्म हेबे से मैंने सब से शाड़शील बट निकटे थी आओ कलकी रूप को ध्यान करती कलकी रूप को बसिक सेठे ध्यान करुवे बुझे आउ कौन कहले ना रामचंद्र शिष्य बोले गोसाई आउ के बट कुह बुझाई आउ के बट कुह बुझाई आउ के बट कुह बुझाई गुरुदेव ए गोसाई आउ के बट अच्छे तो दीटा बट गला
कलिकी रोग बहुत ध्यान करदेव आप भक्त मैंने कलीजुगर बस कलिकी लीला से शाड़शील बट निकट किसी हे चित्रांगीत जो शाड़शील बट अच्छे आउ सब कि बट अच्छे कहूना गुरुदेव शुणी संसार निस्तार हो तुम्भ पाद चित रखी तुम्भ पाद चित रखी तुम्भ पाद चित रखी बोले बाबू रे आउ कौन कौ ना हाँ आउ क्यों बट गुड़िक अच्छे कहतु ये गुरुदेव आट गुड़िक ना जाणी संसार निस्तार हो संसार उद्धार पाइबि तुम पाद पद्म सदा सर्वदा मो चित रखी थी गुरुजी दीटा बट पर आउ क्यों बट सब रही ओडिशा भूखंड जार महिमा कलीजुगर प्रकाश हे सेटार कलिकी लीला हम ह्रास हम सेठार कलीजुगर एवं चारि जुगर नाम सेठार मध्य हे गुरुदेव कहतु ना भगवती पूर्व भाग रे बटे करी से ही ठावरे बटे करी से ही ठावरे बटे करी से ही ठावरे ज्ञानी गुणीमंडली मालिका वर्णित से पीठ ना तार भगवती से बटना हूँ कौन ना डेंगा बट बोली से बट नाम एतु करी सुण रे पोता राम एतु करी सुण रे पोता राम एतु करी सुण रे पोता राम माँ भगवती निकट रे पूर्व भाग रे माँ भगवती पूर्व भाग रे गोटे बट रही मालिका वर्णित से पीठ आउ ना तार डेंगा बट बोली से बट नाम हेतु करी शुण रे पुता राम राम रे हेतु करी शुणु से डेंगा बट ना गुरुदेव तार महात्म्य कौन कड़ी जुगर से कि महिमा गुड़िक प्रकाश पाइब से डेंगा बट निकट भगवती पूर्व भाग रे बोले से बट मोहे शपथ रोशी उंका कोसे ध्यान करती उंका कोसे ध्यान करती उंका कोसे ध्यान करती बोले बाबू रे से बट मूले सप्त ऋषि उंका कोसे ध्यान करती ज्ञानी गुणीमंडली सुधीजने ध्यान देवी ये ना हूँ डेंगा बट ये डेंगा बट कौटी अच्छी ना माँ भगवती पूर्व भाग रे ये भगवती पूर्व भाग रे जो डेंगा बटटे अच्छी यार महात्म्य कौन अच्युतानंद महापुरुष कहते कली जुगर ज्ञानगुणी मंडली ऋषि मुनि मान से सब कौन करुवे ना से बट मूल सप्त ऋषि सप्त ऋषि अति अंगीरा वशिष्ठ मरीज ये भली अष्ट सप्त ऋषि मुनि मैंने ध्यान करुंती हुंका को से ध्यान करती से उंका गोटे से अच्छे आप देखिए से हुंका धीरे धीरे बढ़ुची से हुंकाटी धीरे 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 वर्धित हे कली जुग शेष बेले आहरी वर्धित बोली महापुरुष कहते आंकार अच्छा किए कले कला हुंका धड़ा हुंका से जान नाली हुंका श्वेत हुंका प्रमाण नाली हुंका श्वेत हुंका प्रमाण नाली हुंका श्वेत हुंका प्रमाण कले सेठी कला हुंका अच्छी धड़ा हुंका अच्छी नाली हुंका अच्छी आहरी मध्य महापुरुष कहते बाबू रे कला धला नाली एवं श्वेत ये हुंका गुड़िक सधियानी महापुरुष कहते सी एक कौन ना डेगा बट जो बट मूल ऋषि मुनि मैंने तपस्या करलिकी रूप को अपेक्षा करते कलिकी भगवान स्वयं जगन्नाथ महाप्रभु कली जुग शेषे मानव रूप से जन्म हो ये क्षेत्र में आसी पहुँचे ये डेगा बट निकट आसिक पहुँचे सप्त ऋषि मुनि मान को दर्शन देवे ये रास कि दिन हेब एवं भक्त मान सहित प्रभु यठार लीला करी आउ कथा रही लोकालोचन प्रचारित ये कथा लोकमुखर प्रचारित जनश्रुति जहाँ प्रमाण मिले से उंकार विषदर साप सब रही सप्तफेणी महापुरुष कहे सप्त आवरण मालिका देही सप्त आवरण विशेष सप्तफेणी साप सेठारे रही
महापुरुष कहते हैं जी जा मानसिक कर कली जुगरे मानसिक करटे पूजा कर तार समस्त मनस्कामना पूर्ण हेब बोली ये कथा मालिकारे महापुरुष लिखिजे बट संहितारे शिष्य रामचंद्र कहले कह गुरुदेव ये गला तीन नंबर बट आउा भूखंड क्यों क्यों बट अच्छी कहे पापछ नदी उतर तटरे महारुद्र नाम प्रभु छामुरे महारुद्र नाम प्रभु छामुरे महारुद्र नाम प्रभु छामुरे पापछ नदीर उत्तर रे महारुद्रपुर नाम ग्राम रही महापुरुष कहले बाबूरे से गोटे बट रही मालिका वर्णित से पीठ मालिका वर्णित से मठ जो बट विषय महापुरुष अच्युतानंद 600 वर्ष तले मालिका शास्त्र लिखिदेव कौन से बटर नाम कहले देवनाशन से बटर नाम कुल कुदरे से प्रमाण कुल कुदरे से प्रमाण कुल कुदरे से प्रमाण कहले देवनाशन बट गोटे रही पावच नदी उत्तर पटे महारुद्रपुर नाम ग्राम से देवनाशन बट नाम से बट कुल कुदरे जे एहु प्रमाण कोलकुदरे से रही से बट ज्ञानी गुणीमंडली से बटर महात्म्य कौन से बटर कलीजुगर किभली से बटमूल लीला हेब से बटरे लोक मैंने भक्त मैंने आसी कि उपकार पाइबे ये कथा आम आसंता अध्याय आलोचना करवा आज तो समय ही तो आसन बाणी की विराम देवा श्री प्रभुंकर नाम नहीं रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम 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 बज प्यारे तू सीताराम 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 भज प्यारे तू सीताराम रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम सुधी यानी ज्ञानी गुणी मंडली आजपाई आसंद बाणी के ठार विराम देवा पुणी आसंदा अध्याय भेट होगा रहुचो हरिओम शांति ही शांति ही शांति ही सर्वारिष्ट सुशांति भवतु प्रार्थना आम आनंदर उत्सव।